एक दिन मोटा बिल्ला एक दुकान से सुअर का सिर चुरा लेता है और तेजी से भागने लगता है। दुकान का मालिक उसे देखकर चिल्लाता है और उसके पीछे दौड़ पड़ता है। लेकिन मोटा बिल्ला बहुत फुर्तीला होता है और किसी तरह मालिक को चकमा देकर अपने घर पहुंच जाता है। घर पहुंचकर वह पहले एक लाइटर निकालता है और सिर के बाल जलाने लगता है ताकि साफ किया जा सके। जब बाल जल जाते हैं तो वह उसे अच्छी तरह धोता है और फिर धीमी आंच पर पकाने लगता है। धीरे धीरे स्वादिष्ट खुशबू फैलने लगती है। मोटा बिल्ला बड़े चाव से पकवान तैयार करता है और आखिरकार गर्मा गर्म सुअर के सिर का मजा लेने बैठ जाता है।